सब कुछ टूट गया वो। हमें तो ऐसी आवाज़ आई थी जैसे हम आग ठंडे बैठे थे, तब अचानक नीचे गिरी तो हम छिटक के उधर चले गए थे। बाकी तो पता नहीं क्या हुआ था। एक बारात की बस हंसते गाते दुल्हन लेने जा रही थी। अचानक से बस में बड़ी तेज आवाज आई, लोग चिल्लाए और खुशी के मौके पर मातम छा गया। नमस्कार, आप देख रहे हैं उत्तराखंड तक। मैं हूं आपके साथ विजय नेगी। मंगलवार रात पौड़ी गढ़वाल जिले में एक बारात की बस 500 मीटर खाई में जा गिरी। बस में 50 से 55 लोग सवार थे। बस हरिद्वार जनपद के लालढांग से पौड़ी गढ़वाल के बीरोंखाल जा रही थी। जैसे ही बारात की बस रिखणी खाल बीरोखाल मोटर मार्ग पर पहुंची, तभी अचानक अनियंत्रित हो गई। कुछ देर बस में बैठे बाराती चिल्लाए, चीखे, लेकिन होनी को कौन टाल सकता है। बस 500 मीटर खाई में जा गिरी और इस भीषण हादसे में 32 लोगों ने अपनी जान गंवा दी। यह हादसा देर रात हुआ, जिसकी वजह से करीबन 3 घंटे बाद रेस्क्यू शुरू किया गया, लेकिन तब तक कई लोग मौके पर दम तोड़ चुके थे और जो घायल थे उन्हें तुरंत अस्पताल पहुंचाया गया। विपरीत परिस्थितियों में किए गए रेस्क्यू में 20 लोगों को निकाला गया, जिनमें 2 लोगों ने दम तोड़ दिया। घटना की सूचना मिलते ही अगले सुबह मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी, हरिद्वार सांसद और पूर्व मुख्यमंत्री रमेश पोखरियाल निशंक भी घटनास्थल पर पहुंचे और उसके बाद अस्पताल में घायलों से भी मिले। मुख्यमंत्री ने इस घटना पर क्या कुछ कहा, आइए सुनिए। अभी वहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन तेज़ी से चल रहा है। एसडीआरएफ की टीम है और हमारे ग्रामीण जो वहाँ के रहने वाले हैं वो सभी लोग मिलकर जो है, और जिला प्रशासन के लोग हैं, आपदा प्रबंधन के लोग हैं, रेस्क्यू उन्होंने चलाया हुआ है। और अभी कुछ लोगों को निकाला भी है, कुछ लोगों को यहाँ अस्पताल में भर्ती कराया गया है। सभी के लिए ठीक प्रकार से जो स्वास्थ्य की सुविधा है, स्वास्थ्य व्यवस्था है, ठीक हो। बचाव और राहत का काम चल रहा है। आज शाम तक सभी को रेस्क्यू कर लिया जाएगा। घायल पीड़ितों को अस्पताल पहुंचाया गया है। जिनकी स्थिति सामान्य है, उनसे हमने बात करने की कोशिश की है, तो उन्होंने बताया कि बस एक मोड़ पर थी और गाड़ी का कोई हिस्सा टूटा और उसके बाद बस खाई में जा गिरी। और एक पीड़ित जो बस में सबसे आगे बैठे हुए थे, उन्होंने बताया कि कैसे बस का बैलेंस बिगड़ा और ये हादसा हुआ। दोनों पीड़ितों का बयान हम आपको सुनाते हैं। अचानक गाड़ी कंट्रोल नहीं पाई तो नीचे गिर गई थी। शायद उसका कुछ टूट गया वो। हमें तो ऐसी आवाज़ आई थी जैसे हम आग ठंडे बैठे थे, तब अचानक नीचे गिरी तो हम छिटक के उधर चले गए थे। बाकी तो पता नहीं क्या हुआ था, फिर हम सबको नहीं बचा पाए। ये तो काफ़ी हाँ जी, काफ़ी देर बाद हम मिली। गाड़ी बैंड में थी, इसका शायद पटा टूटा है, वो गाड़ी खाई में गिर गई थी। इसके बाद ये थे 40 से 45 के साथ। कहाँ से बारात जा रही थी लालडांग से तल्ला कांड जा रही थी। आपको ये भी बता दें कि अभी रेस्क्यू जारी है और इस रेस्क्यू के लिए श्रीनगर, रुद्रपुर, सतपुली और कोटद्वार के एसडीआरएफ जवान घटनास्थल पर पहुंच चुके हैं। दुर्भाग्य की बात तो ये है कि इस हादसे में 32 लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं दूसरी ओर उत्तरकाशी में भी एवलांच आने से 4 लोगों की मौत हो गई और 27 लोग अभी भी लापता हैं। एक ही दिन देवभूमि में हुए इन 2 बड़े हादसों से पूरे प्रदेश में मातम का माहौल है। फिलहाल दोनों घटना स्थलों पर लापता लोगों की तलाश जारी है। दोनों खबरों पर हमारी नजर बनी है। हम तमाम जानकारियां जुटाकर आप तक पहुंचाते रहेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए उत्तराखंड।